हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जस्ट सामने आप देख रहे हैं केस की CX220C LC मॉडल। ये केस का बड़ा मॉडल है। केस इसमें दो मॉडल बनाती है, एक 220 और एक 220C LC। इस मशीन के बारे में बात करें तो इसको केस कंपनी बनाती है। साथ ही इसकी LC मॉडल है। LC मतलब लॉन्ग कैरेज, बड़ी चेन इसमें लगी हो जाती है। इसमें कंपनी की तरफ से 458 लीटर का डीजल टैंक आता है और इसमें 205 लीटर का हाइड्रोलिक टैंक कंपनी देती है। इसके दोनों तरफ ट्रैक मोटर में 5.5 गियर ऑयल आता है और इसकी स्विंग मोटर में भी 5.5 लीटर ऑयल आता है। इसके इंजन ऑयल की बात करें तो 16 से 17 लीटर इसमें इंजन ऑयल आता है। आप चाहते हैं मैं इसके बारे में और जानकारी दूं तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, या कोई स्पेसिफिक वीडियो अगर बनाना हो तो उसके बारे में आप मुझे बता सकते हैं। थैंक यू।